दोस्तों प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अगर हमें उसे पकड़ना है तो we will have to make him raw again. हो मैडम जी मैं तेरा भाई नहीं है, धीरे चल कोई घाई नहीं है, बस इतना ही बोलूंगा दिखती है माशाल्लाह चलती है, इसमें दो राय नहीं है।